पकड़ ले सत्य। चलो भाई वाइड। नहीं यार ये वाइड नहीं है सचिन, ये वाइड नहीं है यार, वाइड ये वाइड नहीं, थोड़ा रात ले इस तरफ ज्यादा लग रहा है, फिर भी इसके अंदर ही है ये। नहीं कोन के ऊपर वाइड है। नहीं कोन के ऊपर भी नहीं है, कोन के ऊपर वाइड है, कोन के ऊपर भी नहीं था, ये गलती पीछे से हुआ था। बॉल ओवर है, ओवर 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 ओवर। ओवर द विकेट है राउंड विकेट है? ये ओवर है, ये राउंड है। जय को काट ले यार, एक बार जय को काट लो। अबे सूर्या बैटिंग कर रही है, मत जा। धनंजय धनंजय धनंजय, नहीं है नहीं है नहीं है, 2 रन 2 रन। साइड चेंज 2 रन है भाई, 2 रन। धर्मा लास्ट बॉल, 4 बॉल हुए। दो बॉल बाकी है।
अबे टेंशन बैट्समैन को है। लास्ट ओवर। जेके जेके उधर बुला रही है। आते कंप्लीट कर कंप्लीट कर कंप्लीट कर। बाउंड्री बाउंड्री। अबे कौन जेके आजा अंपायरिंग कर ले। हाँ ये वो प्ले था ना। कैप्टन चिंता में चुगली करते हुए याद है लगता है कल नहाया नहीं था ये। मोंटी को देखो, मोंटी को कुछ नहीं दिख रहा तो नीचे देख के गड्ढे में नीचे देख देख के जमीन में कोई गड्ढा कर दे। नहीं मारना नहीं इसको। और ये जेके चीखता हुआ आ रहा है। अच्छा कहाँ ये तो ठीक है भाई। कौन है भाई बॉलर? करो करो। ओके आप बहुत बाहर से कर रहे हो, थोड़ा अंदर से इधर कुछ नो बॉल नहीं है, इधर से कर रहे हो। चलो ले लो। और एक है इजी है। आई डोंट नो वो एक कौन काउंट कर रहा है भाई? स्कोरिंग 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 काउंट कर रहा है यार।
अरे स्कोरिंग काउंट कर रहा है। स्प्रे लगाओ स्लो वहीं पर। कौन है वो? क्या हो गया उसे? अरे पानी पिया करो यार। अरे कोई लेग अंपायर आ जाओ भाई। प्ले प्ले। वाइड बॉल लगा है। और ಬ್ಯಾಡ್ ಅಂಪೈರಿಂಗ್ ಬ್ಯಾಡ್ ಅಂಪೈರಿಂಗ್. ಇಲ್ಲ ಕಳ್ದ ಆಗ್ಲಿಲ್ಲ. ಅವನು ಪಂಕಜ್, ನಾನು ಪಂಕಜ್ ಅನ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು. ಪಂಕಜ್ ನಾನು ಅನ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು ಒಂದೇ ಟಿ ಶರ್ಟ್ ತರ. ಅದಕ್ಕೆ ಬಂದು ನನಗೆ ಹೇಳ್ತವನೆ. ನಾನು ನನಗ್ಯಾಕೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದ? ನನಗೂ ಅರ್ಥ ಆಗ್ಲಿಲ್ಲ ಏನಾಯ್ತಿದು ಅಂತ. एल कर रहे हो? इधर आ जाओ बे। प्ले। अरे कैप्टन को तो बोलने दो। बॉल ले दे भाई। दो बॉल होगा ना। वाइड है। ಹೇಳ್ದೆ ಕಣೋ ಹೇಳ್ದೆ. बॉलिंग पंकज, बॉलिंग बॉलिंग यार। पहले बॉल पे आउट था। सत्या ने बचा दी। मैं बोल रहा हूँ गया नहीं स्ट्रेट। वाइड बॉल। धर्मा साला ये लोग चिल्ला के बोलो बोलते हैं, अपने धुन में रहते। कितना भी चिल्लाओ मैं सुने। हाँ ए धर्मा वाइड था। हाँ लास्ट है शायद। अरे कितना हुआ बॉल? मोबाइल रख लेता हूँ यार। मोबाइल है क्या? नहीं मोबाइल नहीं था। और एक ले सकते थे। लास्ट बॉल है। हाँ हाँ यही है। लास्ट बॉल है यार।
बैट्समैन लास्ट बॉल है, आराम से खेल। बोल रहा आराम से खेल, आराम से बोल रहा हूँ मैं। अच्छा बॉल, इधर लगा देता, हवा इस तरफ चल रही, इधर क्यों खींच रहे हो? हाँ तुम्हारा ऑफ साइड स्ट्रॉन्ग है ना। लास्ट टाइम हुआ था, आज इधर ही हाथ बोल नहीं नहीं, तुमको इधर दे रहे, तुम ऐसे घुमा रहे हो। कैसे होगा? तुम ऐसे खेलो ना, ऐसे मस्त जाएगा, बीच में पूरा जगह है। नहीं तो उधर खेल लो, उधर पूरा खाली है पीछे। मीटिंग भाई थोड़ा फील्डिंग करो भाई। मेरे पास मोबाइल नहीं है भाई। ले ले लगा कर। हाँ दोनों तरफ से ले रहे हो तो दोनों तरफ से देना ही पड़ेगा। 12 और 130 सही है। 103। अरे 15 रन से पीछे हैं। यही ओवर है तरुण, आराम से खेल। हाँ मिलेगा एडवांटेज, तो ऊपर उठा लो। देख शॉट है भाई। ओ फोर फोर। अरे यार आ जाओ हरीश भाई। अरे धर्मा, ए धर्मा। अबे वो हम लोग थे यार। क्या हुआ, आ गया क्या बोल? अरुण बॉल को मत देख के चल आज। ट्रू ट्रू ट्रू, ट्राई फॉर ट्रू गाइस। वो नहीं करेगा, नो हो जाएगा, वो अटैक नहीं करता है। उसका लगेगा दानव को। अरे इधर दे दे, स्कोरिंग दे दे मुझे। हाँ दे दे इधर। हाँ दो दो दो, भाग, हो जाएगा, इजी हो जाएगा। और एक और एक और एक, फोर फोर। अरे श्रेय कर दिया। अब फील्डिंग करने के लिए भागना होता है, बॉल लाने के लिए नहीं। ये भी ये लाइन बढ़िया था ये आज ये लाइन बढ़िया था। सही था, एक्चुअली अच्छा था। सही था। अरे भाई हाँ ओवर ओवर ओवर। अरे बोलो यार। अरे वो लोग बोल नहीं रहे, मुझे मेरे पास मोबाइल नहीं है चेक करने। अरे स्कोरिंग दे दे भाई इधर। अरे स्कोरिंग, स्कोरिंग दे दो, स्कोरिंग स्कोरिंग। वन ओवर। अरे स्कोरिंग दे दे भाई, उठ आ जाओ। दे दो, मैं करता हूँ विनय, विनय दे दे, मैं करता हूँ। मैं 2-3 और करके आ जाता हूँ। कोई उसके पास है, मेरे पास नहीं। ट्रांसफर करने बोलो। मैंने बोला उसको, अभी नहीं करा उसने। कर दे भाई। अरे जा एम्पायरिंग कर भाई, आगे में जितने यार। हाँ प्ले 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 प्ले। दो कर दो कर।
यहाँ से सॉरी सॉरी तो क्या है ना यहाँ पे चिल्लाना दिमाग खराब हो जाता है बॉल हो गया ले यू प्ले वो शॉट है भाई कहाँ पे है पूरी देख रहा है दूसरे को यार नीतीश का नाम क्यों नहीं आ रहा है वो साइन है ना टीम में डाला ही नहीं किसी नाम से डाल दो कोहली नाम से किसी और नाम से डाल दो डाला अरे नहीं हो जाएगा अबे पिछला ओवर नीतीश के किसने डाल दिया यार कौन कर रहा था स्कोरिंग वही लोग कर रहे थे ना भाई पिछला ओवर नीतीश के डाला हुआ है यार किसने डाला था वो उसका नाम डाल देता हूँ सत्या ने डाला ना अबे सत्या तेरे और नीतीश के नाम पे गया सत्या के 2 ओवर दिखा रहा है तूने ओवर कितने कराए अभी तक 2 दिखा रहा है तेरे ऑलरेडी मेरा सत्या के अरे 2 के 2 दिखा रहा है पर लास्ट ओवर में नीतीश दिखा रहा है भाई अबे कौन भाई मैंने नहीं करा है रिफ्रेश का कुछ होगा देखने 3 बॉल हुआ है ना तो तीन एक बार चेक कर लेना पहला सिंगल था बाद में 2 और एक सिंगल 3 बॉल ठीक है मैं सुरेश डाल देता हूँ यार ठीक है हाँ डाल दो भाई पहली पे सिंगल लिया था पहले 2 अब बाद में 2 और बाद में सिंगल चलो सही कर दिया नहीं होगा अभी लास्ट ओवर तक पहुंच जाएगा भाई इस ओवर में अब देखो यहाँ पे नीतीश नहीं दिखा रहा देखो नीतीश नहीं दिखा रहा ना ठीक है अब देखना इसमें बग में आया पर अच्छा सुरेश को दिखा वेट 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 अभी ये सुरेश डाला अरे जाओ भाई क्यों आ रहे हो जाओ जाओ ले 3 बॉल पता है जाओ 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 अरे स्प्रेड हो तुम चलो ठीक है छोड़ो लग जाओ 3 तेरा हो गया नहीं अच्छा ये 8 बॉल हुई है भाई हाँ कितनी देर से खेलो 12 के मुझे हो गया 15 हो गया पता नहीं इसमें ऐप में बग है कुछ जब इसको कुछ रिकॉर्डिंग करना ज्यादा सर मत हिला स्पीडी रख मैं ऐसे ही रहता हूँ चिल्ला चिल्ला के मेरा गला है हाँ बहुत बढ़िया फील्डर है इसे 2 कैच छोड़ दिए इजी इजी नहीं इजी नहीं था भाई बहुत हाइट गया अरे यार हाइट थी भाई सीधे हाथ में आते थे कैच थे यार होता है इसमें ऐप में प्रॉब्लम है भाई वो तुमने गलत नहीं किया हाँ धर्मा गलत नहीं हो सकता शॉट है भाई 6 है थंडरस्टॉर्म वाले उनको कोई टेंशन नहीं छक्का तुम्हारे हाथ में नहीं जा रहा है वो पीछे भी साला जो थंडरस्टॉर्म का है ना वो भी अरे वो भाई अंपायर को देने दो तुम नहीं साला आ गया जो है थंडरस्टॉर्म वाले साले पूरा हाँ अरे इधर जा रहा हूँ झुक मार रहा है ओवर और हो गया दे दो मुझे अब तुम्हारा नाम दिखा रहा है पर मतलब ये ओवर सुरेश के गया पूरा चिंता मत करो रन खाए विकेट तो मिला नहीं चाहिए बेंच में कौन है बॉलर अबे वो बोल रहा है हर 2 बॉल पे तेरा 1 ओवर कम हो रहा है बॉलिंग का आदित्य पांडे कर रहे हैं कौन है बैटिंग पे नहीं पूछ रहा हूँ बोल रहा था ना इसलिए पूछ वो क्यों 8 बॉल पे क्यों रिटायर कर रहा है 8 रन तो मारा होगा देख देख लो एक 14 हो गए शायद 14 हुआ है 9 बॉल पे 8 रन ठीक है खेलो मैं तुमसे बिल्कुल एग्री हूँ लेकिन मैं कैप्टन से भी एग्री हूँ स्कोर है 4
फोर ऐसा लगा है ना आपको बॉल जा यार साइड में क्या थोड़ी देर नहीं मीडिया का यही ओवर है सचिन भी है सिक्स भाई तुमको तो आज खाना नहीं मिलेगा नाश्ता करके जाना आज ये वाला ले लो ये भाई भाई इधर है साइड चेंज इस तरफ ये वाला हार्ड है नहीं इसी से कर लो यही है ना बॉल अभी इसी से कर लो हाँ हाँ नॉट आउट दो नहीं 8 और